सर्दी, खांसी और जुकाम व गले में खारिश और बलगम होने पर बस एक बार लीजिए, पहली बार में ही ऐसे ठीक होगी कि। नमस्कार दोस्तों, ठंडी का मौसम आने पर हर किसी को सर्दी जुकाम होना एक आम बात है, लेकिन खास तौर पर छोटे बच्चे और बड़े बुजुर्ग इसकी चपेट में जल्दी आते हैं और बार बार बाहर की दवाइयां खिलाने से इनकी सेहत पर भी बुरा असर पड़ता है और कई लोग तो पूरी सर्दियां ही इससे परेशान रहते हैं। ऐसे में दोस्तों, अगर आप भी सर्दी, जुकाम, गले की जकड़न और बंद नाक से परेशान हैं, तो आज हम आपके लिए एक ऐसा बेहतरीन उपाय लेकर आए हैं जिसको 1 से 2 दिन तक लेने में ही आपकी सर्दी जुकाम पूरी तरह से छूमंतर हो जाएगी। आप हमेशा के लिए इससे छुटकारा पा पाएंगे और आपको बाहर की दवाइयां भी नहीं लेनी पड़ेगी। तो चलिए ये जानते हैं कैसे आपको इस उपाय को तैयार करना है। इस उपाय को बनाने के लिए सबसे पहले दोस्तों हमें यहाँ पर जरूरत होगी पानी की। आपको यहाँ पर 2 कप के बराबर पानी लेना है और साथ में आपको यहाँ पर लेना है ये काली मिर्च को, यानी कि ब्लैक पेपर। काली मिर्च दोस्तों सर्दी जुकाम में बहुत फायदेमंद है, क्योंकि गले में दर्द और साथ ही साथ खांसी जुकाम से बचाने के साथ साथ ये हमारे इम्यून सिस्टम को बढ़ाती है, जिससे हमारा शरीर सर्दी जुकाम की चपेट में जल्दी नहीं आता। आपको दोस्तों यहाँ पर 10 से 12 काली मिर्च के दाने लेने हैं। आप चाहे तो उन्हें बारीक पीस भी सकते हैं और इसे पानी में गर्म होने के लिए डाल दीजिए। और इसके साथ साथ हम यहाँ पर मिलाएंगे लौंग को, यानी कि क्लोव्स। आपको दोस्तों यहाँ पर 2 लौंग लेने हैं और लौंग कैसे होने चाहिए आप यहाँ पर देख लीजिए। लौंग के ऊपर जो ये टोपी है ये लगी होनी चाहिए। आपको इस तरह से बिना टोपी वाले लौंग नहीं लेने, यानी कि टूटे हुए लौंग का इस्तेमाल आपको नहीं करना। अब 2 लौंग इस पानी में डालिए और अब आपको यहाँ पर चाहिए सौंठ पाउडर। सौंठ पाउडर दोस्तों आपको आसानी से किसी भी पंसारी की दुकान में मिल जाएगा और सर्दी जुकाम को काटने के लिए ये सबसे ज्यादा फायदेमंद है। ये आपकी गले की जकड़न भी दूर करता है और शरीर में गर्मी पैदा करता है, जिससे आपका शरीर जो है सर्दी जुकाम से बचा रहता है। आप चाहे तो सौंठ पाउडर को घर पर भी तैयार कर सकते हैं। अदरक को सुखा लीजिए और सुखाकर ग्राइंड करके उसका पाउडर तैयार कीजिए। और ये आपको कितना लेना है आप यहाँ पर देखिए। आपको दोस्तों यहाँ पर इतनी सी मात्रा में ये सौंठ पाउडर जो है इस काढ़े में मिला देना है। इसके बाद दोस्तों आप इसे 5 मिनट तक धीमी आंच पर गर्म होने दीजिए और फिर आपको इस्तेमाल करना है तुलसी के पत्तों का। तुलसी दोस्तों हर घर में उपलब्ध होती है और इसमें पाई जाने वाली एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टीज हमारे सर्दी जुकाम तो दूर करती ही है, साथ ही साथ अगर सर्दी जुकाम से अगर आपका सिर भारी होता है, सिर में दर्द होता है, उसे ठीक करने के लिए भी दोस्तों तुलसी बहुत फायदेमंद है। आपको यहाँ पर 5 से 6 तुलसी के पत्ते इस काढ़े में मिलाने हैं और आखिरी चीज जो आपको यहाँ पर डालनी है वो है गुड़। गुड़ दोस्तों मिठास डालने के साथ साथ गले में होने वाली खारिश और जकड़न को भी दूर करता है और साथ ही साथ गुड़ को सर्दियों में लेने से शरीर को बहुत फायदे मिलते हैं। आप यहाँ पर देखिए, आप इतनी सी मात्रा में इस गुड़ को इसमें डाल दीजिए और तब तक गर्म होने दीजिए जब तक ये पानी 1 कप के बराबर न रह जाए। और फिर दोस्तों आप इसे छान लीजिए और छानने के बाद ये जो काढ़ा है वो हमारा तैयार हो गया है। ये काढ़ा दोस्तों आपको सर्दी, जुकाम, बंद नाक, गले में दर्द या गले में जकड़न से पूरी तरह से राहत दिलाएगा। तो चलिए ये जानते हैं आपको इसका प्रयोग कैसे करना है। इस काढ़े को लेते समय दोस्तों आपको यहाँ पर 2 बातों का ध्यान रखना है। पहला तो आपको ऑयली फूड बिल्कुल बंद करना होगा और दूसरा, जब भी आपको इसे लेना है इसे हल्का गर्म लेना है। आप ठंडा करके इस काढ़े को कभी मत पीजिए। इसे लेने के लिए आप चाहे दोस्तों दिन में जब मर्जी ले सकते हैं, लेकिन सुबह सुबह खाली पेट लेने पर इस काढ़े के आपको अत्यधिक फायदे मिलेंगे। इसे लेते ही आपको इससे अपने गले में आराम मिलना शुरू होगा। अगर आपके गले की जकड़न है वो गायब होगी और 1 से 2 दिन में ही आप दोस्तों देखेंगे कि ये काढ़ा पूरी तरह से आपके सर्दी जुकाम को गायब करेगा और बार बार बंद नाक और छाती में जमने वाली बलगम को भी ठीक करेगा। इस काढ़े की ना तो दोस्तों आपको आधे घंटे पहले कुछ लेना है और ना ही आपको आधे घंटे बाद में कुछ लेना है। आज की जानकारी बस यहीं तक थी। पसंद आए तो इसे लाइक और दोस्तों में भी शेयर करें। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की वीडियोस आपको मिलती रहे। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।